मल्टीटेक इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। ये हमारे पास एलजी की इन्वर्टर पीसीबी आई थी जो कम्युनिकेशन ईयर थी और ये अब रिपेयर हो चुकी है। आप देख रहे हैं हमारा कंप्रेसर चल रहा है और ये आउटडोर पीसीबी में रिपेयर हुई है। अब देखें ये दोनों ऑक्टो कपलर चेंज हुई है और ये पीसीबी ओके हो गया हमारा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके लिए फिर लंबी वीडियो बना के लेकर आएंगे पूरी डिटेल के साथ। अभी टाइम नहीं इसलिए लंबी वीडियो नहीं बना पा रहा। ओके, थैंक यू।